Hello my dear bachas, a very warm morning to all of you. Hope you all are fit, fine and healthy and eating green vegetables. Okay, so today we are going to learn a new alphabet. Okay, alphabet. Okay, you solve the riddle please. क्या करना है? Riddle solve करना है. Question मैम बोल रही है. Okay, so that alphabet we are going to do that comes after H and that comes before J. Okay, मतलब that comes between H and J. सोचो सोचो, ABCD करनी है ना A to Z, तो I, yes I, alphabet I. Okay, so we are going to do lowercase I. जो lowercase है एबाकदम में, वो क्या होता है, उसकी साउंड क्या होती है? नहीं पता, मैम बताती है. Okay, so this is your uppercase I, yes, and this is your lowercase I, not I. This is E. Which alphabet is this? E. We are going to call it E, not I. मैम जो E था आपने उसको ए बना दिया और जो I है उसको E बना दिया, क्योंकि फोनिक साउंड में यही होता है. सो I को हम क्या बोलेंगे? E, एंड जो E था एलिफेंट वाला E उसको ए. डोंट गेट कंफ्यूज. ओके, चलो. सो ये हो गया इसकी साउंड. अब इसकी साउंड क्या है? दिस इज फॉर द पेरेंट्स. इफ यू वांट टू नोट इट यू कैन. ई हिंदी में जो होता है इमली होता है ना, वो वाला. तो इसकी साउंड क्या है? ई. ठीक है, चलो फॉर्मेशन चेक करते हैं फटाफट से. ओपन योर वर्कबुक टू द पेज नंबर 1818. ओके, हाउ वी आर गोइंग टू स्पेल दिस? I igloo or E igloo? We call it I for igloo, I for ice cream, I for ink pot, है ना. तो अब E की साउंड है, E मतलब E की साउंड चाहिए तो हम कैसे बोलेंगे? जल्दी बताओ, फटाफट से. I'm waiting for your answers. E ice cream, great. E ink pot, great. Third, E igloo. You are going to spell it E, not I. Okay? चलो अब हम करते हैं फॉर्मेशन. सुपर इजी है, कुछ नहीं करना, कुछ भी नहीं. इवन एक छोटी सी स्टैंडिंग लाइन बनानी है और एक डॉट लगानी है. बस क्या करना है? ब्लू लाइन से ब्लू लाइन तक स्टैंडिंग लाइन और फिर डॉट. ये बन गया हमारा छोटा E. हाउ वी आर गोइंग टू मेक इट? लेट्स पुट द डॉट्स. 2 डॉट्स. ओके, सो स्टैंडिंग लाइन बनाई छोटू सी और एक डॉट. सो दिस इज आवर E igloo. लेट्स मेक इट ऑन द अनदर पेज वंस मोर. ओके, सो व्हाट यू हैव टू डू इज, आपको पता है ना क्या करना है? पेरेंट्स, यू आर गोइंग टू पुट द डॉट्स लाइक दिस, 2 डॉट्स, and kids you are going to make it like this, standing line and then dot. Okay, so this is all for today. This is the procedure to make E. It's super easy na? Super easy. Yes. Okay, so complete your work. I will be back again with something new. Till then, enjoy. Take care.